सवाल ये करना था अभी आपने कहा जत्थों की सूरत में आपने काम करना है और आपको कोई लीडर ढूंढने की जरूरत नहीं है तो मुझे ये बात नहीं समझ आई कि अगर आपसे जिसका इंटरेस्ट हो और बहुत ज्यादा यूथ जो है सब टाइम माशाला आपको सुनती है तो आप ही फिर हमें लीड करें कोई तो आएगा जो हमें लीड करेगा आप जस्ट आप जो है माशा हमें बता रहे हैं तबलीग कर रहे हैं तो कोई तो झंडा उठाएगा हम समझते हैं आप बेहतर है आप ज्यादा अच्छे स्पोक्समैन है अच्छा बोल सकते हैं लोगों को करते हैं तो आप निकले और हम आपके पीछे साहिल साहब पार्टी बनाए आ, ये, ये सवाल बहुत ही अच्छा है बहुत ही गहरा सवाल है इसका जरूरी है कि इस बारे में मुझे आप दो मिनट देने जरा क्योंकि जी जी। ये जो फलसफा है ना ये प्राइम्ड है ये प्राइम्ड में भी हूँ कंडीशनिंग होती है हमारे पिछली जनरेशन से याद रखिएगा मुसलमानों को नए लीडर ने जब मैंने कहा ना मैं लीडर बनता हूं या किसी ने भी कहा वो उस सिस्टम से अपने आप को डिसलोकेट कर चुका है उसको यही नहीं इस्लाम समझ नहीं आया अभी सो जो बंदा भी आपको कहेगा ना मुझे मैं तुम्हें लीड करता हूं मुझे दो बाघ दौड़ वो आउट हो गया इस्लाम से मतलब इस्लाम के पोलिटिकल सिस्टम से हमारा एक ही लीडर है ना किसी साहबी ने यह दावा किया ना ही किसी और बंदे को जरूरत है हमारा लीडर का नाम मोहम्मद मुस्तफा सलम अब रही बात अगर साहिल क्योंकि एक फॉर्मल आर्गुमेंट पेश किया जाता है कि आप नबीलाम नहीं आपने उम्मती के तौर पे नबी इसम का मिशन तो आगे ले जाने के लिए लीडरशिप का झंडा पकड़ना है ना तो द क्वेश्चन इज झंडा पकड़ने के लिए बंदे की जरूरत नहीं है एक, एक अगर साहिल ये कहें कि मैं लीड करता हूं तो सबसे पहले साहिल को अपने मरने के प्लान के फौरन बाद जिस बंदे ने झंडा पकड़ना है उसकी प्रेपरेशन भी साथ बतानी पड़ेगी ठीक है नबी इस्लाम ने करके दिखाया एक एक वक्त में तीन तीन चार चार पांच पांच नॉमिनेशन दिए लीडर को कि ये मरेगा तो ये झंडा पकड़ेगा ये मरेगा तो ये झंडा पकड़ेगा आप मुझे ये बात बताएं। इस वक्त किसी भी एक सियासतदान से पूछे ना आपके मरने का प्लान क्या है तो वो आधे सेकंड में सिक्योरिटी बुला लेगा आपको कि ये मुझे कोई टेररिस्ट मारने आया है <laughs> इतने डरते हैं मरने से <laughs> दूसरा इनका बैकअप इनका बैकअप खुद जैसे बनाएंगे इनका बैकअप जैसे टीवी में बता देंगे ना ये मेरा बैकअप है अगले दिन इनको पता है इनका फेम फैक्टर जीरो हो जाएगा और बैकअप को बोर्ड पड़ना शुरू हो जाएंगे ठीक है इसलिए ये अपने सेल्फ सेंटर्डनेस और सेल्फिशनेस के अंदर चाहे पीटीआई हो आपको भी पता है सबको पता है वन मैन आर्मी के नाम पर मशहूर होना चाहते हैं चाहे नवाज शरीफ हो कि नहीं जी यहां तक कि वो अपने भाई को भी नहीं देना चाहता कुछ इस लेवल पर और इमरान खान का भी हाल होगा जरदारी का भी होगा द ओनली प्रॉब्लम दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड इज कि जत्थों की सूरत में लाने के लिए साहिल अधीम की जरूरत नहीं है जत्थे के अंदर हर माँ बाप अपना अपना बेटा वॉल्ट्रीली भेजेगा और साहिल साहिलदीम जैसे बंदों को जरूरत होगी कि भैया बात सुनो साहिल अधीम नहीं बनना मोहम्मद बनना है अगर सब जैसे सब ही तुम्हें पता चले कि मैंने कोई एक कोताही के उठा के जमीन पे फेंक मुझे और जो भी मेरे करीब का बंदा लीडर पकड़े और उसके साथ भी वो सलूक हो जैसे कि नमाज में इमाम की वजू टूट जाता है ना तो क्या करते हैं लोग पिछला बंदा नमाज इमामत पकड़ता है अल्लाह ताला ट्रेनिंग दे रहे थे इस वक्त कि किसी से भी कुछ भी बशरी तक कमजोरी हो सकती है जैसे ही देखो रिप्लेस हिम जेट मेक श्योर देर इज नो लीडर इन इस्लाम अदर देन द प्रोफेसर इस्लूम बाकी सब टेम्पररी रोल के अंदर एक लिस्ट के तौर पे आते हैं ताकि लोगों को पता हो कि आ जी आ इस इसको रिप्लेस, करना है हमने। फिर इसके इसको रिप्लेस करना है और उसको हर वक्त क्वालिफाई कर रहे हो इसके अंदर एक भी ऐसे लेवल पे पॉलिटिकल लेवल पे विजन की कमी है जो कि सलाम के सांचे पे नहीं उतर रहा तो उसको उसी वक्त तनकीद करें अगर वो ठीक नहीं करता उठा के साइड पर अगला बदलाव पे सो इस, आ, इस आ रोलर बॉल कहते हैं मैच में रोलर बॉल का मतलब है कि कोई एक बंदा लीडर नहीं है आपका इस इस, इस स्टेंसिल जिसको लीडरशिप में रखा हुआ है और हमारे पास नबीर इस्लाम का स्टेंसिल है तो so, जो पूरा आई जा रहा है उसको आप फॉर फॉर दैट वेरी टाइम रख रहे हैं अच्छा बैक टू आवर क्वेश्चन साइल साहब वही जो आपको आपने इसके ऊपर बड़ी डिटेल बात करनी थी इस्लाम का पोलिटिकल सिस्टम पॉलिटिकल फिलॉसफी और नबी पाक सिस्टम की जिंदगी में कब कब सियासत बेहतरीन सियासत जो हमारे लिए मशरे रहा है पहली सुनत जो, जो रिकॉर्ड कराई उन्होंने उन्होंने क्या किया उन्होंने अपने खानदान के तमाम बड़ों को बुलाया और ऐलान कर दिया फिर दूसरी सुनत फिर सियासत है कैसे उन्होंने पहले की सुनत किया थी पहाड़ के ऊपर गए और नबी इस्लाम ने कहा

सरदार अल्लाह के नबी इस्लाम के अगेंस्ट हो गए नबी इस्लाम ने सरदारों को पैदर पै दावत देनी शुरू कर दी घर जा जाके में, बुला बुला में, में। नबी इस्लाम ने अगर ये तबलीगी जमात की तरह के मिशन के ऊपर करते तो हम कहते नहीं यार इस्लाम में फिर यारन दोस्तों को सर्कल बनाओ फिर इस तरह करो क्लस्टर बनाना नबी इस्लाम ने सबसे पहले और हर नबी के साथ अल्लाह ताला ने काम किया जा जाके पॉलिटिकल माइट को चैलेंज कर इन अदर वर्ड्स अल्लाह ताला हर नबी से कहते हैं सबसे पहला काम सियासत है मेक श्योर यू अंडरस्टैंड कि इस्लाम किस तरीके से सुन्नत के थ्रू हमें बताता है कि जब तक आपने सबसे बड़े सबसे बड़े बला को चैलेंज ना किया तब तक, तक इस्लाम नहीं आया आपके अंदर जाते ही सबसे बड़ी मैं इसीलिए तो कह रहा हूं कि सबसे बड़ी बुलाई इस वक्त इमरान खान नवाज शरीफ नहीं है वो बीचारे छोटे छोटे टट्टू हैं इस सिस्टम के सबसे बड़ी बुलाई सिस्टम है इस सिस्टम को चैलेंज कर दें ये मेरे नबी की सुन्नत है कि इस सिस्टम को जिस सिस्टम के खिलाफ आपने लड़ाई करनी है देखें कैपिटलिज्म को चैलेंज करना है कैपिटलिज्म नहीं सर दिस गवर्नेंस का जो सिस्टम है ना बेसिकली ये वो फलसफा है जिस फलसफे के थ्रू आपने एक एक छोटे तटपूंजीय को और एक बड़े आलिम को बराबरी कर दी सबसे पहले कि तेरा भी वोट इतना ही उसका भी वोट इतना ही ठीक है एक जाहिल को और एक आलिम को एक प्रोफेसर को और एक स्टूडेंट को सबको बराबर किया और का सबके साथ सब एक ही जितना वोट लगाएंगे मैटर really कि किसको ज्यादा पता है अठारह साल का लड़का भी वही बताएगा जो अठासी साल का बाबा भी बताएगा। अच्छा, लेकिन ये पहले तो वो, वो वाला कंसेप्ट तो नहीं एक एक सफ में खड़े हो गए महमूदो यास और आपको तो सिर्फ तकवे की बुनियाद के ऊपर ही बरतरी है ना वो अल्लाह के हाँ में है। दुनिया में तो सब बराबर है यह भी तो प्रिवेल कर रही ना एक सोच जी, जी बिल्कुल तो एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद एयाज का मतलब है कि हम आपस में एक दूसरे को इस बेस के ऊपर जज नहीं करते कि तेरे पैसे कितने है। ये है महमूद एयाज का मतलब हाँ। इसका ये मतलब नहीं है कि तकवा के बेस पे हम मुसलमान तो जज ही सिर्फ तकवा की बेस पे करता है नबी सलाम ने कहा तुम में से सिर्फ बेहतर वो है जिस जो अल्लाह के ज्यादा जो मुत्त है हाँ। इसका मतलब है कि आम दो नंबर बंदा प्रॉपर डिस्प्लेस किया जाएगा कि भाई तू पार्ट ऑफ द सिस्टम नहीं है इसको सिक्का बोलते हैं ना कि तू वेरीफाइड है तू वैलिडेटेड है तू मुत है तेरे ऊपर जब टेस्ट डाले गए थे मोहल्ले ने इलाके ने लोगों ने औरतों ने मर्दों ने तो तूने सुनत निभाई थी कैरेक्टर निभाया था और हर बंदे को पता होता है कौन मुतकी है ये तकी देने से तो नहीं कोई मुतकी साबित हो जाता ना आप, आपके इलाकों के करतूत बता देते हैं सही बुखारी जब मुरतब हो रही थी ना तो अल्लाह तेमाम बुखारी ने जा जाके लोगों का तकवा चक किया था कि ये ना हो कि ये बंदा फैशन के तौर पर मुसलमान हुआ हो उसका तकवा टेस्ट होता था उसके इलाके में जाके जा फिर उसके सवाल पूछे जाते थे कि इस बंदे का सिक्का होना साबित करो तो हम क्यों नहीं कर सकते ऐसे